ये ना समानार्थी शब्द है तो हमें संकट नहीं पर सु लिखी सो अपने साचो जवाब अवसर लिखी सो अलग शब्द पहचानिए तो जिसमें इस कविता में वो सबसे बड़े ताकत वाले शब्द किसके लिए प्रयोग हुआ है तो भगवान नंबर 5 तेरी रहमत से हम सब ने ये जिसमें ओजा पाए हैं प्रश्न नंबर दो एक वाक्य में प्रश्नों के उत्तर लिखिए बच्चे भगवान के आगे कैसे खड़े हैं तो बच्चे आज भगवान के आगे सिर झुका कर खड़े हैं। हमें ये शरीर किसकी कृपा से मिला है हमें ये शरीर ईश्वर की कृपा से मिला है प्रश्न नंबर तीन आप ईश्वर से प्रार्थना किस समय करते हैं तो मैं सुबह उठता हूँ तब और रात को सोने के समय ईश्वर के ईश्वर की प्रार्थना करता हूँ आप भगवान से कब प्रार्थना करते हैं हम जब संकट में फंसे जाते हैं तब हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं तेरी है जमी काव्य में ईश्वर के प्रति कौन सा भाव व्यक्त हुआ है तो तेरी है जमी काव्य में ईश्वर के प्रति कृतज्ञता का भाव प्रकट हुआ है प्रश्न नंबर दो दो तीन वाक्य में प्रश्नों के उत्तर लिखिए आपके मत अनुसार सृष्टि में सर्वोपरि कौन है और क्यों मेरे मत से सृष्टि में ईश्वर ही सर्वोपरि है क्योंकि वो सर्वशक्तिमान है वो जिसे बचाना चाहे उसे कोई मार नहीं सकता और वो जिसे मारना चाहे उसे कोई बचा नहीं सकता सभी का है समझाइए ईश्वर की इच्छा से हमने इस धरती पर जन्म लिया है ईश्वर ही हमें आपतों से दूर करता है इसीलिए कवि कहते हैं कि हे ईश्वर तेरी कृपा दृष्टि हम पर सदा रखना हम तेरे हैं आप हमारे हैं भिन्न भिन्न धर्म के लोग प्रार्थना करने के लिए कहाँ जाते हैं तो भिन्न भिन्न धर्म के लोग अपने अपने पूजा स्थलों में प्रार्थना करने के लिए जाते हैं हिंदू मंदिर में मुसलमान मस्जिद में ईसाई चर्च में सिख गुरुद्वारा में और पारसी अग्हारी में प्रार्थना करने के लिए जाते हैं तू अपनी नजर हम पर रखना ऐसा कवि क्यों कहते हैं ईश्वर की इच्छा से ही दुनिया में हमारा जन्म हुआ है इसी की कृपा से हम ये, ये हमको मिला है हमारा जीवन उसी के भरोसे है क्योंकि वही हमारा रखवाला है इसीलिए कवि ईश्वर इस से हम पर अपनी नजर कृपा दृष्टि रखने के लिए कहते हैं प्रश्न नंबर पांच आप भगवान से क्या क्या मांगते हैं हम भगवान से ये प्रार्थना करते हैं कि वे लोगों पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखें। लोग किस हालत में हैं उसकी वे हमेशा खबर लेते रहें। अपना मनपसंद चित्र चिपका कर उसके आधार पर अपने शब्द में कविता लिखिए मेरी माँ का प्यार माँ पर कविता घुटनों से रेगते रेगते कब पैरों पर खड़ा हुआ तेरी ममता की छाव में डोई जाने कब बड़ा हुआ काला टीका दूध मलाई आज भी सब कुछ वैसा है मैं ही मैं हूँ हर जगह माँ प्यारी तेरा कैसा है सीधा साधा भोला भाला मैं ही सबसे अच्छा हूँ कितना भी हो जाऊँ बड़ा माँ मैं आज भी तेरा बच्चा हूँ अपूर्ण काव्य को अपने मत अनुसार पूर्ण कीजिए सदा सत्य पथ पर चले हम दिन दुखियों की सेवा करें मंजिल बैठी दूर है उजियाला महलों की बन, में बंदी हर दीपक मजबूर है किश्तिया सबकी किनारे पे पहुंच जाती है ना खुदा जिन का नहीं उनका खुदा होता है कोशिश भी कर उम्मीद भी रखा रास्ता भी चुन फिर इसके बहुत थोड़ा मुकंदर तला सका शब्दों का वचन बदलकर वाक्य फिर से लिखिए तो एक वचन हो तो बहुवचन थे बहुवचन हो तो एक वचन थे दृश्य देखने के लिए घर का दरवाजा खुल गया तो दृश्य देखने के लिए घर के दरवाजा छे है जैसे दरवाजे खुल गए जंगल में हाथी ने उत्पाद मचाया तो जंगल में हाथियों ने उत्पात मचाया मैं तेरे आगे शीश चुकाता हूँ हम तेरे आगे शीश चुकाते हैं पेड़ पर बैठे पक्षी ने आकाश में उड़ान भरी तो पेड़ों पर बैठे पक्षी ने आकाश में उड़ान भरी यह मेरी किताब है ये मेरी किताबें हैं प्रश्न नंबर छ उपसर्ग में शब्दांश है जो सार्थक शब्दों के पूर्व जोड़ने पर अर्थ में परिवर्तन ला देते हैं में से योग्य उपसर्ग देकर दिए गए शब्दों के साथ जोड़कर नए शब्द बनाइए। प्र तो प्रगति नीर निर तो निर्गुण वी तो विदेश ब प्रत्यय ऐसे शब्दांश जो शब्द के अंत में जोड़कर नए शब्दों का निर्माण करते हैं कोष्टक में से योग्य प्रति लेकर दिए गए शब्दों के साथ जोड़कर नए शब्द बनाइए तो पढ़ पट के साथ क्या लगाएंगे हम आई तो पढ़ाई इंसान यत तो इंसान यत, बाबू आई तो बाबू आई शब्दों को पढ़िए और शब्द को के क्रम में या तो लिखिए तो दुनिया क्षमता खुदा आसमान दृष्टि जमीन युद्धा नाविक, श्रृंखला कंचन प्रार्थना और ईश्वर विद्यार्थी मित्रों सबसे पहला विद्यार्थी मित्रों क्ष आय बराबर जमरुख ना जबला ना जन्ने व्ञा आमता तो खुदा जमीन दुनिया दृष्टि नाविक प्रार्थना युद्धा और श्रुत्लय। तेरी है जमीन कावे में जो मूल्य निहित थे इन मूल्य के सामने बॉक्स में हाँ सत्य का निशान लगाइए। तो प्रभु के प्रति कृतज्ञता और परमेश्वर के प्रति दृढ़ विश्वास। विद्यार्थी मित्रों, यह संपूर्ण सॉल्यूशन पूर्ण था इसे आप इस प्रकार ना सॉल्यूशन मेल वा मारते, यही आप इली �